पकड़ के रखना, ठीक है? पकड़ के, हाँ जो भी कुछ है पकड़ लेना, ठीक है? नहीं गिरना मंजूर है। हाँ क्लच पकड़ना मंजूर नहीं है। इस साइड से ना, इस साइड से ना, फिर इस साइड रोड खोल दियो। ये रोड खोल दियो। आई थिंक खोल दिए देखे। तेने देखा आज कुछ, अभी कुछ देखा अभी? हाँ ना, वो नहीं पीडियासर तभी तो मैंने थ्रोटल दिया। थ्रोटल की आवाज बढ़िया है ना फर्स्ट, और अभी तो लॉकडाउन का पता नहीं कब है, वही तो यार एंड खत्म होते ना। सबसे पहले तो अलवर चलेंगे, वहाँ जाके अच्छी तरह वहाँ अच्छा भी लोग लेंगे। ये भाई वो है जैसे सरपंच जीत जाए ना, कि सरपंच जीतते ही फॉर्चूनर, तो वही वाली बात है। सेम अपने नगर पालिका का भी यही हाल है। वो तीर है यार चलो। तो आगे देखा सर, क्या चीज? इमेज में क्या बैट शॉप खोलिए ना, कुछ नहीं अपने साथ इमेज नहीं पड़ता था रमेश? हाँ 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 हाँ, पता नहीं
जगह यहाँ से आ रही है। यहाँ बहुत समुद्र देखा है। हाँ तो बोला था कि यार वो भी कोई टाइम था। ये स्कूल है। मतलब बिल्कुल अच्छी बना बिल्कुल। हाँ उस टाइम पे तो कुछ भी नहीं था यार। आगे से इस साइड आगे से लेफ्ट। लेफ्ट जो है वो बजरंगबली। वाह यार इधर तक जब अपन हाँ काफी अच्छा लगता है। सांड के बगल में से निकलना पड़ेगा। क्या लोग यार लोग पागल है कि बीच बीच में ब्रेकर। वही तो यार मतलब क्या तभी बना है। कहाँ जब पीके निकलना है। कितने दूसरा कितने किधर चलना है? क्या? किधर चलना है? फोटो ये भी सही है ना? इधर? टेढ़ी खड़ी करके। ये बंदा थोड़ा सही है। एक नंबर है इधर ही कर देते हैं। घुमा दे।